जी व्यूवर्स, तो कैसे हैं सब। मैं हूं खालिद करीम और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। और हमने शुरू किया हुआ है स्पोकन इंग्लिश कोर्स। और आज है हमारा चैप्टर नंबर 2, यानी कि स्पोकन इंग्लिश में हमारा दूसरा कदम। तो चलें बिना ताख़ीर किए हुए शुरू करते हैं। जी, तो चैप्टर नंबर 2 के अंदर हम सीखेंगे स्पेलिंग एंड उसकी प्रोनंसिएशन। इंग्लिश के हरूफ तहज्जी को हम कैसे बोलेंगे। अगर हमारे सामने एक वर्ड, एक सेंटेंस लिखा हुआ आता है तो हम उसको कैसे बोलेंगे, उसके साउंड्स की आवाज़ कैसी होगी। जैसे उर्दू के अंदर हमारा हरूफ तहज्जी जैसे अलिफ बे पे ते से, इसी तरह इंग्लिश के अंदर कुछ अल्फ़ाबेट्स हैं जिनकी कुल तादाद जो है वो है 26। तो 26 अल्फ़ाबेट्स हैं इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर। तो इनकी अलग अलग वॉइसेस हैं, इनके अलग अलग साउंड्स हैं और हम इस चैप्टर में इनके साउंड्स ही सीखेंगे। हमारा ये दूसरा चैप्टर है इंग्लिश के अंदर, हमारा दूसरा स्टेप स्पोकन इंग्लिश के अंदर हमारा दूसरा स्टेप है ये, जिसके अंदर हम साउंड्स ऑफ अल्फ़ाबेट्स सीखने जा रहे हैं। एक बार आपने अल्फ़ाबेट्स के साउंड्स को अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लिया, सीख लिया, तो आपके सामने जितने भी मर्ज़ी वर्ड्स लिखे हुए आ जाएं इंग्लिश के, आप बासानी बोल सकते हैं। जैसे कि ए आवाज़ दे रहा है, साउंड दे रहा है ए की, तो जहाँ भी ए लिखा हुआ आएगा वो अलिफ की साउंड देगा, अलिफ की आवाज़ देगा। इसी तरह लिखा हुआ है बी, तो बी साउंड दे रहा है बे की। इसी तरह लिखा हुआ है सी, और सी साउंड दे रहा है सीन की, और कहीं पे वो आवाज़ दे रहा है काफ की। इसी तरह लिखा हुआ है डी, तो डी दाल की भी आवाज़ दे रहा है और डाल की भी आवाज़ दे रहा है। अब इन साउंड्स को वो बंदे बहुत आसानी से समझ सकते हैं जो आजकल हर बंदे के पास मोबाइल है और हर बंदे की ज़रूरत है, वो मैसेज करता है, चैटिंग करता है फेसबुक पे किसी के साथ भी। तो अगर वो ये चीज़ें समझ लेना, इनके साउंड्स समझ ले, तो जो बंदा पढ़ा लिखा नहीं भी है तो वो इंग्लिश में टाइपिंग सीख सकता है इनके साउंड्स को सीख के। सिर्फ इनके साउंड्स को सीख कर वो इंग्लिश के अंदर टाइपिंग कर सकता है। तो आपने क्या करना है, इसके डिफरेंट साउंड्स को सीखना है, प्रैक्टिस करना है, और इंग्लिश के अंदर जो लिखे हुए वर्ड्स हैं उनको बोलने की प्रैक्टिस करनी है। तो आपको समझ आ जाएगी कि इस वर्ड को हमने कैसे बोलना है। और जैसे ही आप उसके साउंड्स को अच्छी तरह समझ जाएंगे, अल्फ़ाबेट्स के साउंड्स को अच्छी तरह समझ लेंगे, तो आप इंग्लिश के अंदर इतनी अच्छी तरह परफॉर्मेंस दे सकते हैं, इतना अच्छा बोल सकते हैं कि कोई गोरा भी आप उसके मुकाबले अगर आ जाता है तो आप बआसानी उसकी आवाज़ को सुनकर समझकर उसे जवाब दे सकते हैं उसी की ज़ुबान के अंदर। इसी तरह है जी ई। ई जो है वो साउंड दे रहा है यहाँ पे अलिफ की। इसी तरह एफ़ है, एफ़ यहाँ पे फे का साउंड दे रहा है। इसी तरह जी, जी 3 तरह के साउंड देता है, गाफ, गाइन और जीम। इसी तरह एच, एच जो है वो 2 तरह की वॉइसेस देता है, साउंड देता है, हे और एक दूसरा ये हे लिखा होता है। अगर आप उर्दू के अंदर लिखे हुए लफ्ज़ को इंग्लिश में लिखना चाहते हैं तो ये साउंड सीख कर, इनके साउंड सीख कर आप अपना नाम भी इंग्लिश के अंदर लिख सकते हैं। आप कोई भी बात करना चाहते हैं तो आप इंग्लिश के अंदर बात कर सकते हैं। सिर्फ इन वर्डिंग्स को सीखकर, इनके वॉइसेस को समझकर आप किसी से बात कर सकते हैं उर्दू के अंदर, लेकिन वर्डिंग आप इंग्लिश की यूज़ करते हैं। जैसे हम मैसेजेस के अंदर वर्डिंग सारी इंग्लिश की यूज़ कर रहे होते हैं लेकिन बात हम उर्दू में कर रहे होते हैं। मेरा ख्याल है समझ आ रही होगी आप सबको। इसी तरह ये डिफरेंट वॉइसेस हैं। चार्ट आपके सामने है, आपने क्या कर लेना है, सिंपल आपने एक रजिस्टर पे इनके डिफरेंट वॉइसेस को लिख लेना है। चार्ट पे
जो जैसे जैसे लिखा हुआ है, ए कैसी आवाज़ दे रहा है, बी कैसी आवाज़ दे रहा है, सी कैसी आवाज़ दे रहा है, ए से लेकर जी तक इस चार्ट के अंदर एक एक अल्फ़ाबेट मौजूद है और एक एक अल्फ़ाबेट के साउंड्स मौजूद हैं। ये आपने प्रैक्टिस करने हैं। इसके बाद हम आ जाते हैं कि वोवल साउंड्स। ये इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स के अंदर ऐसे साउंड्स हैं जैसे हमारे उर्दू के अंदर ज़ेर, ज़बर, पेश और शद यूज़ होता है। ये ऐसे वर्ड्स हैं जो शुरू में लिखे होते हैं तो ये ज़बर की आवाज़ दे रहे होते हैं, कोई ज़ेर की आवाज़ दे रहा होता है, कोई पेश की आवाज़ दे रहा होता है, तो इसको हम बोलते हैं वोवल साउंड्स। क्योंकि ये एक से ज़्यादा वॉइसेस देते हैं, एक से ज़्यादा साउंड्स देते हैं, इसलिए इनको वोवल साउंड्स उनसे अलग कर दिया गया है, उन 26 अल्फ़ाबेट्स से। और जो बाकी के बचे हैं उनको बोलते हैं कॉन्सोनेंट्स। ठीक है, हरूफ़े सही, हरूफ़े सही, और ये हैं हरूफ़े इल्लत यानी कि वोवल्स साउंड्स। अब इनको हम थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेते हैं कि साउंड ऑफ ए, जैसे ए लिखा हुआ है, अगर ये शुरू में लिखा हुआ आता है तो ये कैसा साउंड देगा, अगर ये वर्ड के सेंटर में लिखा हुआ आता है तो कैसा साउंड देगा, अगर ये एंड पे लिखा हुआ आता है तो ये कैसा साउंड देगा। हमने सिंपल इसके साउंड को प्रैक्टिस करना है। इस तरह के मज़ीद आपने वर्ड्स ढूंढने हैं और उसके साउंड को आपने प्रैक्टिस करना है। जैसे ये लिखा हुआ है ANT, आंट, यानी कि चूंटी। अभी हम इसके मीनिंग्स की तरफ नहीं जाते, हम इसके साउंड्स को बस समझना है हमने, साउंड्स को। ANT, आंट, यहाँ पे ये अली मद्दा की आवाज़ दे रहा है, और जैसे ही नीचे हम आते हैं आर्म, यहाँ पे भी अली मद्दा है, आर्क, यहाँ पे भी अली मद्दा है। अगर ये शुरू में लिखा हुआ आ रहा है तो इसका मतलब ये अलिफ की आवाज़ देता है, जैसे हमने पीछे पढ़ा है कि अलिफ की आवाज़ देगा या अली मद्दा की आवाज़ देगा। ठीक है, यानी कि एक से ज़्यादा ये साउंड देगा। इसी तरह सेंटर में अगर आता है ये, जैसे लिखा हुआ है पैन, फैन और टेप, यहाँ पे अब क्या कर रहा है, यहाँ पे ये बड़ी ये की आवाज़ दे रहा है, पैन, फैन और टेप, यहाँ पे ये की आवाज़ दे रहा है। और इसी तरह एंड पे अगर चले जाएं, अरा, सागा, टाटा, तो यहाँ पे ये अलिफ की आवाज़ दे रहा है। इसी तरह हम साउंड दूसरा देख लेते हैं, साउंड ऑफ ई। तो ई क्या कर रहा है, शुरू के अंदर EGG, एक, END, एंड, EX, एक्स। अब यहाँ पे ये अलिफ की आवाज़ दे रहा है। और साथ अगर आप गौर करें, जब हम बोलते हैं एग तो इसका मतलब है अलिफ के साथ ज़ेर को यूज़ कर रहे हैं। पीछे हमने जैसे ये आंट पढ़ा है, आंट, तो अलिफ के साथ हम अगर हम अली मद्दा कहते हैं, अली मद्दा, वो तो एक डेफिनेशन होगी एक वर्ड की। अगर हम गौर करते हैं, लिखा हुआ है आंट, तो अगर अलिफ के ऊपर ज़बर लिखा हुआ हो और आगे नून और टे लिखा हुआ हो तो क्या हम पढ़ेंगे उसको, वॉइस तो साउंड तो वही निकलेगा ना, आंट का। इसी तरह ये ज़बर की आवाज़ दे रहा है यहाँ पे। अब ये पैन, फैन, टेप, यहाँ पे ये ज़ेर की आवाज़ दे रहा है। अरा, सागा, टाटा, यहाँ पे भी देख लें ज़बर की आवाज़ दे रहा है, ज़बर, ज़ेर और एंड पे ज़बर। और इसी तरह एग है, एग, अगर हम उर्दू के अंदर इसे लिखते हैं एग को, तो अलिफ, गाफ, अब अलिफ के नीचे हम ज़ेर अगर लगाते हैं तो हम इसको एग पढ़ सकते हैं। इसी तरह एंड है, यहाँ पे भी ज़ेर की आवाज़ है, एक्स है, यहाँ पे भी ज़ेर की आवाज़ है। अच्छा, बेड, बेड, यहाँ पे भी ज़ेर की आवाज़ दे रहा है, बेड, पेन, नेट। अब ये शी है, ही, बी, तो यहाँ पे भी क्या कर रहा है,
ज़ेर की आवाज़ दे रहा है या छोटी, ये आप कह लें वो तो एक साउंड होगा ना उसका, अल्फ़ाबेट का, छोटी ये। हम इसको इन जो 5 हमारे जो अल्फ़ाबेट्स हैं, जो 5 अल्फ़ाबेट्स हैं, इनको हमने समझना है ज़ेर, ज़बर और पेश के थ्रू। तो यहाँ पे एग, ज़ेर, बेड, ज़ेर, शी, यहाँ पे भी ज़ेर। अच्छा, आगे साउंड ऑफ आई। आई जो है, यहाँ पे देखें, आई, अली मद्दा, आई, या ये खुद अपना ही साउंड दे रहा है आई का। आयरन, आयरन, आइस, ठीक है, अली मद्दा। इसी तरह जिप, टीन, निब, यहाँ पे ज़ेर, सफारी, चिली, सिकी, तो ये भी आई की ही आवाज़ एंड पे दे रहा है, या ई की या छोटी ये की आवाज़ दे रहा है। आगे देख लेते हैं। आगे साउंड ऑफ ओ। यहाँ पे ओ जो है शुरू पे पेश की आवाज़ दे रहा है, ऑक्स, ऑन, ऑफ, ठीक हो गया। इसी तरह पॉट, टॉप, सो। अगर हम इस चीज़ को नोट करें ना, तो ये पेश की आवाज़ देता है, ओ जो है पेश की जगह यूज़ होता है। अगर हम डबल ओ लिख देते हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा ज़ोर लगा के बोलेंगे इसको, शद जैसे। अगर डबल ओ डी मतलब लिखा होता है, जैसे वुड है, वुड लकड़ी होती है, WOOD, वुड, इसको थोड़ा सा आवाज़ को हमने दबा के बोला है, तो ये शद की आवाज़ भी देता है। तो इस चीज़ को हमने नोट कर लिया है कि ये जो 5 अल्फ़ाबेट्स हैं, AEIOU, ये जो हैं ज़ेर, ज़बर, पेश या शद की जो आवाज़ देते हैं उसका साउंड देते हैं। जैसे ये अप, अस, अर्न, यहाँ पे ज़बर है, गन ज़बर है, मैन, यू। अब ये एंड पे यू लिखा हुआ है, तो एंड पे अगर यू लिखा हुआ आए तो एंड पे ये अपनी ही साउंड दे रहा है, अपना ही आवाज़ दे रहा है। यहाँ पे देखें, मेन्यू, मेन्यू, यू, फ्लू, तो यहाँ पे एंड पे आके वही पेश की ही आवाज़ दे रहा है जी। तो ये हमारे जो वोवल साउंड्स हैं और जो हमारे अल्फ़ाबेटिक साउंड्स हैं, ये हमने क्लियर कर लिए हैं। वोवल्स साउंड्स की हमने डेफिनेशंस देख ली हैं, इनको प्रैक्टिस कर लिया है कि अगर ये शुरू में आते हैं तो कैसे आवाज़ निकालेंगे, सेंटर में आते हैं तो कैसे आवाज़ निकालेंगे, और एंड पे आते हैं तो कैसे आवाज़ निकालेंगे। अब इनके अलावा बचे हैं हमारे पास कॉन्सोनेंट्स, हरूफ सही। अब उनको हम प्रैक्टिस करेंगे हम अपने अगले पार्ट के अंदर। इस लेसन को, जो हमारा लेसन नंबर 2 है, इसको हम डिवाइड करेंगे 2 या 3 पार्ट्स के अंदर। ये थोड़ा सा लेंथी है, साउंड्स को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साउंड्स समझेंगे तो आगे हम वर्ड्स को प्रैक्टिस करेंगे, वर्ड्स आगे हम सीखेंगे, उनके मीनिंग्स भी सीखेंगे और उनको प्रैक्टिस भी करेंगे इंशाल्लाह। मिलते हैं हम अगले पार्ट के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।